टॉपिक है, जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो आज का टॉपिक है जो जूनियर असिस्टेंट की जो वैकेंसी आई हुई थी, जो आपके आवेदन लिए गए थे, तो उसकी कट ऑफ जारी कर दी गई है। अब बात करेंगे इसमें कि आपका मेन एग्ज़ाम कब होगा, टाइपिंग कब होगी, सिलेबस क्या है, ठीक है। उसकी संपूर्ण जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ और कितनी कट ऑफ गई है उसकी भी जानकारी दूंगा। और टोटल पोस्ट कितनी है आपको मालूम ही है, 5512 आपकी टोटल पोस्ट हैं। तो उसके बारे में जानकारी मैं आपको देने वाला हूं कि एग्ज़ाम कब होगा, टाइपिंग कब होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें, और इससे रिलेटिव क्योंकि मैं आपके लिए यहाँ पर जानकारी देता रहता हूँ। देखिए, अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपका जो आवेदन लिए गए थे, तो यहाँ पर पहले आपके कुछ पद 3831 पद थे, जिसमें बाद में उनको बढ़ाकर 5512 कर दिया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर 5512 पद के सापेक्ष इन्होंने जो अभ्यर्थी लिए हैं उसके अनुसार इन्होंने 2,43,981 इन्होंने अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया है मेन एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान जरूर रखें और अपनी तैयारी करें इसी के अनुसार। 2,43,981 बच्चे लिए गए हैं 5512 वैकेंसी के लिए, ठीक है। वो ऐसा क्यों है वो भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, ठीक है। अब बात करें कट ऑफ की, तो देखिए यहाँ पर कट ऑफ देखेंगे तो आपकी जनरल और अनुसूचित जाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और EWS की कट ऑफ जो है आपकी 15.22 पर गई है, ठीक है। तो जनरल की, SC की और आपकी OBC की और EWS की, ठीक है। तो यहाँ पर UR और आपकी SC और OBC और EWS की जो कट ऑफ गई है वो आपकी सेम है, और केवल यहाँ पर ST की जो कट ऑफ है 3.97 कट ऑफ गई है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रख लें आगे के लिए। तो बच्चे यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैं उम्मीद से, जितना उम्मीद करी गई थी, और मेरिट भी बहुत कम गई है, ठीक है। तो ये इतनी कम मेरिट आने का कारण क्या है, क्योंकि देखिए टाइपिंग के लिए भी ये लगभग 10 से 12 गुना बच्चे बुलाते हैं, ठीक है। तो 10 से 12 गुना बच्चे बुलाते हैं, इसलिए इन्होंने इतने सारे लगभग 45 गुना बच्चे लिए हैं, ठीक है। लगभग 45-46 गुना बच्चे इन्होंने बुलाए हैं, ठीक है। मतलब कुछ ही को इन्होंने बाहर किया, जितने आवेदन आए थे उसमें से अधिकतर इन्होंने सबको बुला लिया है, ठीक है। तो कट ऑफ देख लीजिए। कट ऑफ की बात करता हूँ आगे, तो महिलाओं की, ठीक है, तो मूल श्रेणी में जो अभ्यर्थी संबंधित मूल श्रेणी में सम्मिलित किया गया है, महिलाओं की भी इतनी ही कट ऑफ है, क्योंकि इन्होंने कहा यहाँ पर इन्होंने कहा है कि वंचित संख्या में अभ्यर्थी सम्मिलित मूल श्रेणी में सम्मिलित हैं। तो जितनी यहाँ पर कट ऑफ गई है महिलाओं की भी उसी श्रेणी के अनुसार कट ऑफ गई है, ठीक है। बी जो देखिए यहाँ पर अपनी कैटेगरी दिव्यांगजन अगर देखना चाहते हैं तो कट ऑफ देख लीजिए, उनकी भी कट ऑफ बहुत कम ही ली है, ठीक है। तो आगे बात करूँ कि अब इसमें पेपर, देखिए पेपर के सिलेबस की अगर बात करूँ तो इसमें जो आपका पेपर होगा, जो मेन परीक्षा होगी आपकी, वो 100 नंबर की होगी, ठीक है। 100 नंबर की इसमें परीक्षा होगी, और आपका 1/4 की इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है। तो उस चीज़ को ध्यान रखें। अगर आगे बात करूँ तो इसमें हिंदी जो आने वाली है आपकी, वो इंटर लेवल की रहेगी और आपकी 30 नंबर की होगी, ठीक है। हिंदी 30 नंबर की होगी, और रीजनिंग आपकी 15 नंबर की होगी। सामान्य यानी कि सामान्य जानकारी आपकी 20 नंबर की होगी, और आपका भाग 4 इसमें जो कंप्यूटर जोड़ा गया है, ठीक है। तो 15 क्वेश्चन होंगे, 15 नंबर के होंगे। उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित जानकारी भी इसमें आपकी रहने वाली है, ठीक है। और ये आपकी 20 नंबर की होगी। टोटल आपका 100 क्वेश्चन होंगे, 100 ही नंबर के होंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप जरूर ध्यान रखें कि 1/4 की नेगेटिव मार्किंग है, उसी के अनुसार अपनी तैयारी करें, ठीक है। और आपको 2 घंटे का समय दिया जाएगा 100 क्वेश्चन करने के लिए, ठीक है। तो इस चीज़ को आप जरूर ध्यान करें आगे। चलिए आगे बात करूं इसमें, देखिए अगर सिलेबस में हिंदी, तो आपको इंटरमीडिएट के स्तर की इसमें प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। और रीजनिंग में भी आपका सिलेबस इन्होंने बताया है कि
विभिन्न तत्वों को विश्लेषण, पहचान करने, तर्क करने की योग्यता को मापना। इस परीक्षण में ऐसे प्रश्न होंगे जो अनुदेशकों को समझे, संबंधों, समानता और संगताओं का पता लगाने, निष्कर्ष निकालने, इसी प्रकार के बौद्धिक आधारित प्रश्न होने वाले हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है और उसी के अनुसार आपको इसमें अपनी तैयारी करनी है। ठीक है, तो कंप्यूटर का भाग भी इन्होंने दिया है। देखिए, इसकी PDF नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और देख लीजिए। ठीक है, वैसे मैं अगर चाहूँगा तो बहुत लंबी वीडियो यहाँ पर होने वाली है। चलिए, तो आगे बात करें तो यहाँ पर मैंने सिलेबस ही बता दिया। अब बात आती है कि आपका एग्ज़ाम्स कब होगा। देखिए, आपके जो इलेक्शन हैं अब आपके अप्रैल से स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे कहूँ जैसा कि मैंने, तो आपको 19 अप्रैल से आपके इलेक्शन स्टार्ट हो रहे हैं। ठीक है, तो 19 अप्रैल से आपके 1 जून तक आपके इलेक्शन है यूपी में, अलग अलग चरणों में। ठीक है, तो उसकी वजह से यहाँ पर अप्रैल से जून के बीच में तो आपका जो है अप्रैल से और मई में तो होने का मतलब ही नहीं है एग्ज़ाम्स का, जून में भी मुश्किल है। तो इसलिए जुलाई अगस्त के आसपास आपका अगर एग्ज़ाम हुआ, जुलाई अगस्त, ठीक है, तो यहाँ पर श्योर नहीं है लेकिन चांस रहेंगे 50% अगर आपका एग्ज़ाम हुआ जुलाई अगस्त के आसपास आपका एग्ज़ाम्स इसका हो सकता है। ठीक है, और उसके बाद इसमें आपकी टाइपिंग की बात करूं तो टाइपिंग आपकी सितंबर, अक्टूबर या नवंबर, दिसंबर के आसपास आपकी टाइपिंग इसमें, अक्टूबर नवंबर के आसपास इसमें आपकी टाइपिंग देखने को मिल सकती है। ठीक है, अगर आपका एग्ज़ाम जुलाई में हुआ तो अक्टूबर नवंबर में इसकी टाइपिंग हो जाएगी जहाँ तक। तो आप अपनी तैयारी करके चलें कि ये ना रहे कि एग्ज़ाम्स नहीं होता है आचार संहिता में लेकिन हो जाता है, फिर भी मान के चल रहे हैं कि मई और आपका अप्रैल में तो एग्ज़ाम्स नहीं होने वाला है। ठीक है, क्योंकि अभी पिछले एग्ज़ाम से भर्तियों के वो भी नहीं हुए हैं अभी। ठीक है, तो आप अपनी तैयारी करें अच्छे से, उसी के अनुसार आपका इसमें आगे। देखिए, वैकेंसी ऑफ नंबर बहुत अच्छी हैं, 5512 वैकेंसी हैं, लगभग 2016 में आई थी ऐसी वैकेंसी, तो वहाँ पर भी इतनी वैकेंसी नहीं थी, लेकिन इस बार वैकेंसी ऑफ नंबर बहुत ज़्यादा हैं। और बच्चे भी बहुत शॉर्ट लिस्ट किए हैं इन्होंने, 2 लाख, लगभग 2,43,981 हैं टोटल। तो इसमें से लगभग 1,70,80 या आपके 1,70,80, 1,70,000 या 1,80,000 के समथिंग इसमें एग्ज़ाम्स देंगे लगभग। ठीक है, क्योंकि इतने बच्चे ही एग्ज़ाम इसमें दे पाते हैं, जो पीछे वैकेंसी थी 1200 को, जिसमें भी बहुत कम बच्चों ने एग्ज़ाम्स दिया था। ठीक है, तो आप अपनी तैयारी करके चलें, अभी से ही तैयारी करें और अपनी टाइपिंग की तैयारी भी करके रखें। ठीक है, साथ साथ अपनी टाइपिंग भी और अपनी रिटन की तैयारी भी कर कर चलें। ठीक है, तो इसमें लगभग 65+ के आसपास इसकी मेरिट जा सकती है टाइपिंग के लिए। तो आप अपना सेफ स्कोर करके चलें, 65+ में ही रहें, कोशिश करें अपनी। जैसे कि इसमें अगर मैं बात करूं तो कोशिश में आपको 30 हिंदी है, तो इसमें अपना अच्छा स्कोर करके बना के रखें। और आपका रीजनिंग है, 45 नंबर आपका यही हो जाता है। और आपका कंप्यूटर है, ठीक है, 45 और 50 60, इस पोर्शन को आप 3 को बहुत अच्छा कर लें, क्योंकि इसका भी सीमित है, रीजनिंग भी आपकी कर सकते हैं। और ये 20 और के 20 40 नंबर, इसमें आपको फोकस ज़्यादा देना है। ठीक है, इसको देखिए, हिंदी का पार्ट और रीजनिंग का और आपका कंप्यूटर का भाग, इस पर अच्छी पकड़ बना लें, यही आप अपना स्कोर इसमें सेव कर सकते हैं। और जो आपको प्लस पॉइंट है वो आपका जीके है, और उत्तर प्रदेश से जो संबंधित जानकारी पूछी जाएगी वो आपका प्लस पॉइंट में रहेगा। ठीक है, तो इसके अनुसार ही अपना तैयारी करें सिलेबस की। और इससे रिलेटेड आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, या आप हमारे व्हाट्सएप नंबर 9897467389 पर भी व्हाट्सएप पे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इससे रिलेटिव कोई भी जानकारी चाहिए तो वहाँ पर भी आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। देखिए, अगर टॉपिक की बात करूं तो मैं एक चीज़ और बता दूं, मैं आपके लिए जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पूछे गए हैं यूपी SSS की परीक्षाओं में,
उनको आपको पार्ट वाइज जल्दी ही उसका प्रैक्टिस सेट लेकर आने वाला हूँ, आपका हिंदी का और आपका जीके का और आपका कंप्यूटर का। ठीक है, हिंदी का और जीके का और कंप्यूटर का और उत्तर प्रदेश का। ठीक है, तो इस चीज़ को मैं लेके चलूँगा। तो आप अगर उसकी तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ें। मैं आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आऊँगा। ठीक है, तो बहुत कोशिश कर रहा हूँ मैं जो जितने भी प्रीवियस ईयर के पूछे गए क्वेश्चन हैं उनको आपको जल्दी से जल्दी उपलब्ध करा सकूँ। ठीक है, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।